फ्रैंकी रोल। इसके लिए ये तैयार है रोटी और इसमें बहुत सारे मसाले डालकर मैंने इसको बनाया है। यहाँ कुछ वेजिटेबल्स हैं जिनको मैंने सॉटे करके रखा हुआ है सॉसेज एंड स्पाइसेस के साथ विद मैगी मसाला एंड चाट मसाला। सुपर डिलीशियस एंड प्रोटीन रिच बिकॉज इसमें पनीर भी डला है। इसको इस तरह से करेंगे फोल्ड, ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे और ये हमारा हेल्दी टेस्टी रोल तैयार है ब्रेकफास्ट से खाने के लिए।